अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक वायरलेस माउस और वायरलेस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग और उसका रिव्यू करने जा रहे हैं और उसके बारे में आपको बताते हैं कि इसमें क्या क्या स्पेसिफिकेशंस हैं और इसमें क्या क्या इसके फीचर्स मौजूद हैं। और इंशाल्लाह लास्ट में इसकी प्राइस के हवाले से भी आपको बताएंगे। तो आपसे यही दरख्वास्त करते हैं कि इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और इसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर जो बॉक्स है इस पे भी देख लें कि इसमें क्या क्या फ़ीचर्स मौजूद हैं और इसमें क्या क्या हमें चीज़ें दी गई हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये वायरलेस 2.4 गीगाहर्ट्ज़ इसकी फ्रीक्वेंसी है जिस पे ये बेस करता है और जिस पे ये रन होता है। और इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने कुछ इसके सिक्योरिटी फीचर्स के बारे में बताया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस टाइप का कीबोर्ड है और माउस है और ये साथ इसका सेंसर है, यूएसबी सेंसर है जो कि बहुत इसके साथ वर्क करता है। तो इसके अलावा अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे एडवांस वायरलेस ऑफिस सीरीज़ के बारे में कुछ मेंशन किया गया है। और इसके अलावा लाइफ इज़ लिमिटलेस, ये इन्होंने कुछ इनका मोनोग्राम वगैरह जो इनकी टैग लाइन है वो है। और यहाँ पे ये मॉडल नंबर सबसे आप यहाँ पे ये मॉडल नंबर देख सकते हैं। इसको मैं जूम कर देता हूँ, आप देख सकते हैं HK3800, ये इसका मॉडल नंबर है। ये आप इसको नोट कर सकते हैं और इसको बाय कर सकते हैं अपनी सिटी में। तो यहाँ पर भी ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस कॉम्बो। अगर साइट की बात की जाए तो ये इन्होंने इसके कुछ फीचर्स बताए हुए हैं कि ये 10 मीटर्स इसकी रेंज है और 12 मंथ इसकी बैटरी है, जो कि शायद कुछ ज़्यादा बताई गई है, लेकिन 6 मंथ तक आपको ये प्रोवाइड करती है। इसके अलावा अगर इसके यहाँ पे देखें तो डिस्प्ले वायरलेस ऑप्टिकल कम्बिनेशन के बारे में इन्होंने कुछ बताया हुआ है। और द वायरलेस रिसीविंग डिस्टेंस 10 मीटर, हाँ ये बिल्कुल टेस्टेड है और ये इससे 10 मीटर तक इसकी रेंज है। और यहाँ पे लॉन्ग बैटरी लाइफ। इसके अलावा अगर साइट की बात की जाए तो यहाँ पर भी इसका मॉडल नंबर HK3800 मेंशन किया गया है। अगर इस साइट की बात की जाए तो यहाँ पर भी सेम इन्होंने मॉडल नंबर और सेम इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताया हुआ है। अगर इसके नीचे के हवाले से बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने इसके पिक्चर्स के दी हुई हैं और यहाँ पे कुछ फीचर्स को ब्रीफली एक्सप्लेन किया गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने इसकी वायरलेस जो फ्रीक्वेंसी है उसको डिटेल बताया हुआ है, आप इसको रीड भी कर सकते हैं। और यहाँ पे ये बैटरी लाइफ 6 मंथ मेंशन है। और यहाँ पे एचडी स्क्रीन प्रिंटिंग, इसके जो बटन्स के ऊपर जो प्रिंटिंग है वो बता रहे हैं कि कैरेक्टर्स वो इतनी जल्दी ख़राब नहीं होंगे। इसके अलावा यहाँ पे 3 एडजस्टेबल स्पीड CPI डिज़ाइन इसके माउस के ऊपर दिया गया है, जो कि 3 बटन्स हैं। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने विंडोज़ के बारे में बताया हुआ है कि ये इन सभी विंडोज़ मैक सभी पे ऑपरेशनल है, वर्क करता है और इजीली आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है ये मेड इन चाइना है, लेकिन इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। और इसकी अब अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या हमें इसके कंपोनेंट्स मिलते हैं, क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड की गई हैं। तो यहाँ से हम इसको ओपन करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले हमारे सामने इसका कीबोर्ड दिया गया है। और यहाँ पर अगर देखें तो ये एक इन्होंने बनाया हुआ है और यहाँ पे हमें माउस दिया गया है। तो सबसे पहले इस माउस के हवाले से कुछ बात कर ली जाए, उसके बारे में आपको बता दिया जाए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि माउस की क्वालिटी और इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, अमेजिंग है, देखने में बहुत ज़्यादा इन्होंने स्टाइलिश इसका माउस दिया हुआ है। और यहाँ पे भी इन्होंने मेंशन किया हुआ है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वायरलेस ऑप्टिकल। और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि ये वन सिंगल और इसका ये तीसरा बटन जो कि इसकी स्पीड को एडजस्ट करने के लिए 3 स्पीड है इसमें, जिसको आप अपनी मर्ज़ी के साथ एडजस्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा एक इसके ऊपर भी बटन दिया गया है, इस व्हील के ऊपर भी ये जो स्क्रॉल
स्क्रोलर व्हील है, इसके ऊपर भी एक बटन दिया गया है। तो इसका मतलब है यहाँ पे 4 बटन्स हैं। ये स्पीड के लिए है, 3 स्पीड। आप इसके कर्सर की स्पीड को अपनी मर्ज़ी से लो, मीडियम और हाई कर सकते हैं। इसके अलावा डिज़ाइन बहुत ही कमाल है और इसमें शाइनिंग आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे ये कुछ इन्होंने डिज़ाइन दिया हुआ है जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और इसकी ग्रिप क्वालिटी भी हमें बहुत अच्छी लग रही है। इसके अलावा अगर यहाँ इसकी बैक साइड पे देखा जाए तो हमें 2.4 गीगाहर्ट्ज़ जो इसकी फ्रीक्वेंसी है उसके हवाले से मज़ीद बताया हुआ है। और ये लेज़र इसका है और यहाँ पे 2 बैटरीज और इसके अंदर 2 बैटरीज डलती हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये सेंसर कंपार्टमेंट है, जो इसका USB सेंसर कंपार्टमेंट दिया हुआ है। यहाँ पे आपने इसको रख सकते हैं ताकि ये आपसे गुमे ना और ये महफूज रहे। तो ये इन्होंने एक बहुत अच्छी चीज़ दी है जो कि तकरीबन सभी वायरलेस माउस और कीबोर्ड में होता है कि माउस के बैक साइड पे इन्होंने एक जगह दी होती है जहाँ पे आप अपनी सेंसर को सेव रख सकें, महफूज रख सकें ताकि ये आपसे गुम ना हो। क्योंकि अगर ये सेंसर गुम हो जाता है फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं रहता, ये इस्तेमाल के काबिल नहीं रहती ये चीज़ें। तो ये आपको आफ्टर मार्केट मिलना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल है, तो इसलिए यहाँ पे आप इसको सेव रख सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दिया कि इसमें 2 सेल डलते हैं छोटे वाले, तो जिनकी मदद से ये वर्क करता है। तो ओवरऑल माउस बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ही इन्होंने खूबसूरत डिज़ाइन और शाइनिंग में दिया गया। तो अब अगर बात की जाए तो इसके अलावा हमारे पास ये इसका जो तीसरी चीज़ आती है वो इसका कीबोर्ड आता है। इस बॉक्स को हम साइड पे रख देते हैं। तो ये जी इसका कीबोर्ड है। इस कीबोर्ड में आप देख सकते हैं कि बटन्स वगैरह बहुत ही ज़बरदस्त दिए गए हैं। तो यहाँ पे ये आप लाइट भी देख सकते हैं, नम की लाइट जो है ये यहाँ पे चल रही है क्योंकि इसमें ये बैटरीज मौजूद हैं। तो इसके अलावा ये देखिए इन्होंने कलर्स कम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त दिया हुआ है, ब्लू कलर और यहाँ पे ब्लू और ब्लैक, बहुत ही जो देखने में एक प्यारा लग रहा है। इसके अलावा यहाँ पे ऊपर इन्होंने कुछ बटन्स दिए हुए हैं, वॉल्यूम बटन्स, ये आप देख सकते हैं, प्ले पॉज बटन, म्यूट और वॉल्यूम डाउन अप बटन, और ये कुछ मैसेजेस बटन, और ये PC टर्न ऑफ टर्न ऑन करें, और ये सबसे कैलकुलेटर, ये होम बटन। तो ये बटन से भी बहुत ज़बरदस्त हैं कि आप अपने PC में या लैपटॉप में इजीली इन बटन्स की मदद से ही जो जो चीज़ें मेंशन हैं इनको इजीली रन कर सकते हैं इस बटन की मदद से ही, तो जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। इसके अलावा इनके बटन्स की अगर क्वालिटी और इनके वर्किंग के हवाले से बात की जाए तो बटन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। इसमें आप टाइपिंग बहुत ही ईजीली कर सकते हैं, इनको यूज़ करने में आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं ये भी ब्लू कलर्स में दिए अवेलेबल है, जो कि कम्बिनेशन आप ओवरऑल देख सकते हैं बहुत ही प्यारा इन्होंने दिया हुआ है। यहाँ पे ये इसके कुछ नम कीज़ हैं, ये लाइट्स हैं, कैप्स लॉक और नम की लाइट है। तो ये आप स्पेस बटन इसका देख सकते हैं। अगर इसकी बैक साइड की बात की जाए तो बैक साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने AAA साइज़ के 2 सेल 2 बैटरीज इसमें डाली जाती हैं जिन पे ये वर्क करता है। इसके अलावा अगर आप इसकी थिकनेस देखें तो बहुत ही थिकनेस कम है, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसके हाइट एडजस्टमेंट है, जो आप कीबोर्ड को थोड़ा सा आप इसकी हाइट को अप और लोअर कर सकते हैं। तो ये भी एक बहुत ही ज़बरदस्त और एक अच्छी चीज़ है जो अपनी मर्ज़ी से किसी भी तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने कुछ इसकी वार्निंग्स के बारे में बताया हुआ है जो शायद आपको नज़र ना आ रही हो, लेकिन यहाँ पे इसकी बैटरीज़ के हवाले से बताया हुआ है कि आप इसकी बैटरीज़ को जब यूज़ करें तभी इसमें इंसर्ट करें, अदरवाइज़ इंसर्ट ना रहने दें, जिससे कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह हो सकती हैं। तो इसके अलावा यहाँ पर भी कुछ चीज़ें इन्होंने मेंशन की हैं, इसके फीचर्स के बारे में बताया गया है। तो ओवरऑल इसकी क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है, ओवरऑल बहुत ज़बरदस्त की क्वालिटी, इसके बटन्स वगैरह
देखने में, यूज़ करने में बहुत ज़बरदस्त है। जैसे कि ये आपको मैं हाइट एडजस्टमेंट का बता रहा था, ये ऐसे करके आप इसको कर सकते हैं ताकि ये आगे से थोड़ा सा ऊपर हो जाए। तो ओवरऑल ये इसका माउस और ये इसका कीबोर्ड, तो ओवरऑल दोनों चीज़ें ही बहुत ज़बरदस्त हैं। और इसकी प्राइस की अगर बात की जाए तो इसकी प्राइस भी ज़्यादा नहीं है। ये इसकी प्राइस सिर्फ 1500 1500 में ये मार्केट में दस्तयाब है, जो कि इतनी ज़्यादा नहीं है और बहुत ज़बरदस्त की क्वालिटी है। तो ये आपके शहरों में आपके सिटीज़ मुख्तलिफ सिटीज़ में इसकी प्राइस मुख्तलिफ हो सकती हैं, लेकिन यहाँ से ही हमें 1500 रुपीज़ का ये पूरा मिला है। तो ये तो थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा और हमारे इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो इसी तरह मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।